It's a very serious process which the nation is witnessing, courtesy JNU, and greater courtesy Sri Narendra Modi, Rajnath Singh and Smriti Irani. They have made us interrogate our statecraft. They have made us check again about the depth of democracy, about meaning of freedom, about rule of law, threat of lumpenization of public sphere. And I salute the genius of JNUSU, as it was suggested by Janutha President Professor Patnaik in one of the first protest meetings. After JNUSU president was arrested and he was still detained, as we still have two very eminent research scholars of our university under detention, that a thought has to be challenged by a superior thought, not by lathi, not by gali, not by fraud and lies. So in last 3 weeks you have shown resilience and you have rallied people of substance, the mind makers of modern India, who are respected for their depth of scholarship, their objectivity and their courage of conviction. As my dear friend Professor Jodhka, who himself is a very eminent voice of objective social science and is internationally known as a person who started from Chandigarh, went to Hyderabad, came to JNU, and he suggested that what I'm going to do now is to engage you, and that too not for very long. Rohit ji suggested it should be a lecture between 25 to 30 minutes, and Shaila will verify that even in my regular lectures, 1/3 of the time used to be for question answer or comment or counter comments. So, and I feel a little better, because the last time I spoke to you, it was all in dark. I saw myself in the YouTube like, you know, invisible person, and I feel very humiliated that somebody out there put a charge of sedition against Rahul Gandhi, Sitaram Yechuri, D. Raja. I also was a speaker, my dear. Why did you forget me? Probably because the picture was not very clear and the recording which is going on now is a little better light. So I'll hurry up so that I don't dissolve into darkness and only my voice remains out there for others to share. Yes, nation building is a very important challenge for a great civilization like India, which has been humiliated, defeated, fractured and fragmented by 200 years of imperial rule, and which is trying to pick up pieces through confidence with the process of democracy and wisdom of the people of the country, who snatched back their freedom again in a very halfway manner. And the idea of India has gone through a paradigm shift. And people like us, who are successors to the theories of unity in diversity, continuity and change, dialogue between tradition and modernity, who are inheritor of a legacy of objective social analysis with a touch of optimism about social change in India, caste in India, communalism in India, injustices in India,
have to carry on the dialogue with the reality. So one of the opportunities which came my way when I came to JNU in early 1990s, there was an interdisciplinary exercise for one long year in which historians like Bipin Chandra, political scientists like Imtiaz Ahmad, sociologists like Yogen Singh, T.K. Oman, they all participated. And we tried to engage others also about this holy cow called nationalism and its implications for national unity. Nationalism and national unity are not two sides of the same coin. If we pursue wrong kind of nationalism, exclusive nationalism, it can contribute to nation destruction. And all patriots in half pants and full pants must not take the nation for granted, because nations are built around we feeling. We feeling is hard to sustain. It has to be given institutional backup, institutions which can create we feeling, rule of law. It has to be supported by political, economic and social justice, so that the age-old habit of human beings of converting hierarchies into frozen steps of inclusion and exclusion can remain fluid and can be verified by the judicial system, by common citizens' common sense. And case of India is a very complicated case. So the challenge of nation building is a very serious challenge, because the models which were available for the people of India in the 30s and the 40s were coming out of European history. Europeans had the privilege and they had the courage to interrogate themselves again and again. If they found irrationality, they went for a social contract. So the political revolution of France, industrial revolution of England, coupled with American Revolution, Civil War, Russian Revolution, it created a different kind of homogenizing experience. Europe had a civilizational advantage or disadvantage over India of being monolithic. One religion, one race. A few million migrants have moved in as punishment for their colonial past, and Russians are saying no more multiculturality. The land of Rousseau is saying no more social contract. Get these blacks out. Get these Muslims out. It's just a post-Second World War phenomena for them. But their model of nation, their definition of nation, charmed some of us. We thought, oh, we have some advantage. Only we need to cut the corners. And the advantage is that there is a major religious tradition called Hinduism. So why can't we have, after colonials are gone, a Hindu Rashtra? Then some others thought, why not? There is demographic advantage about the idea of a Muslim Rashtra, Muslim nation. And you will be surprised that this evening I am recommending you to hold on to study Ambedkar, one of the architects of the constitution. Don't go to Nehru, rush to Gandhi, don't do that. Or Rabindranath Tagore, the proponent of inclusive nationalism, bordering humanity, humanism, who said it to the Japanese in their face and the Americans in their homeland, that what you are pursuing is very brutalizing experience. Don't do that at the moment. Go and read immediately, simultaneously, Sri Golwalkar, Bunch of Thoughts, and Sri Muhammad Ali Jinnah.
both of them have such a historical understanding of Indian civilization, including two of its great religious orders, Hinduism and Islam. They treat them as bricks, which can be placed here, they cannot be put together. This mechanistic understanding of Indian civilization and its flow, living in denial about the diversities of Muslim Samaj, Hindu Samaj, their pathologies, their successes and their failures, made them blind to play the ball with the colonial masters, divide and rule. It is a sad story for those who believe that Hindi, Hindu, Hindustan can be a model, because that was very close to European model of nation building, European definition of a nation. Cultural nationalism as primary motive around linguistic homogeneity. But with the onward march of events and processes and the two world wars, which were fought around the idea of exclusive nationalism, when nearly every home had a wailing woman and a killed man in France, Germany, England, Holland, Belgium, Poland, Russia, they got tired of this idea of exclusive, pure, uniform idea of nationalism. They also saw sociology of group identities. And today, friends, all of us, including me and you, have at least seven principles of our identity, seven steps for our own self-realization. You can start from the top, go to the bottom, go from the bottom up to the top, and you can fix these seven principles of identity formation in modern times according to your own preference, your circumstances. First and foremost, we are all given the opportunity to have our own individuality. Your name, your liking, your disliking, defined again and again from family to neighborhood to school to the government. Our individuality is a continuously evolving reality, and we try to engage with other forms of our identity around the central value of our individuality. Then immediately there is something called locality, which is ignored when you confront a larger reality called a foreign nation. Then locality is ignored. But what Gopalji was doing today, locality is the haven of writers. The idea of smallness, particularities, which define your group in the primary sense, where you grow up, you learn your social and cultural skills. Locality is immediately supplemented by what we call ethnicity, where you have certain broader defining social and cultural principles, language, customs, norms, the ethnicity. Often in our anxiety about protecting national unity, we try to bulldoze the idea of ethnicity. Kya baat karte ho yaar? Tum naga ho? Are Indian bolo bhai saab. Ye kya chala diya tumne? Maithila, mithila, main maithil hu, maithil hu. Ye Bengali kya cheez hota hai, Bharat? A very interesting proposition was made by one of the top leaders of Sindh when he was confronted by Pakistani regime to tell who you are. And he said, how can I answer? Because I have many people living inside me.
am a Sindhi for 5,000 years. I am a Muslim for 1,400 years. And I am a Pakistani for 40, 45 years. Tell me which one has to be surrendered in order to prove my loyalty to the government of the day, which is there only like wink of an eye. Today there, tomorrow not there. I cannot surrender any of them. They are all close to my heart. They all define me collectively. And I am proud of all three of them. There was a time when there was a colonial challenge to our identity. And they said, what is India? We came here, we conquered you, you people. Thousands of castes, hundreds of languages, dozens of faith systems. Can you stay one day united with us? We have come here to civilize you. And we were really baffled, some of our forefathers and mothers. The first flush of identity formation was around ethnicity. You remember the name of the major newspaper published by one of the greatest icons of Indian nationalism, Bal Gangadhar Tilak? It was Maratha. The newspaper published by Lala Lajpat Rai? It was not Hind Kesari. It was Punjab Kesari. First, the evolution of our collectivity beyond caste was around ethnic idea, linguistic identity. Then we realized that the challenge is much bigger. So above ethnicity is nationality. And then civilizationality. Every human being, don't think that Africans don't have a civilizational imperative. Or the people in Latin America don't have civilizational craving or civilizational heritage. And of course we have it. It is spread all over. I think Archaeological Survey of India is the most exhausted department of government of India, because everywhere you walk around 10 kilometers and there is some archaeological site from Punjab and Kashmir all the way to Kerala. Every second day, third day, there is a report that all of a sudden we have found something 2,000 years old. I thought Mohenjo-daro and Harappa civilization is sitting with Pakistan, how do I visit it? Then I was told that, oh, similar sites have been found in Gujarat. You don't have to go to Sindh and Pakistan. You can visit Gujarat. You can visit Haryana. And I, from Banaras, I claim that we have much older civilizational roots than even Mohenjo-daro and Harappa. Every part of India. So this civilizational identity, which is above national identity. For example, there is a civilizational heritage of French and the Germans. They both own it together, though they have butchered each other in the First and the Second World War. It's like brothers and sisters quarreling for inherited property and heritage. But how can they be denying each other's immutable links? So the civilizational heritage of South Asia is owned as much by Indians as Nepalese, as Pakistanis, as Bangladeshis, and many, many more. And above civilizational heritage, if you can rise to the occasion, as did Martin Luther King, as did Nelson Mandela, as did Mohandas Karamchand Gandhi, there is a humanity. And that humanity is the largest possible envelope. Unfortunately, even after two dangerous and condemnable wars spread over years, human family has gone only up to United Nations organization. It has not developed the capacity and the courage to create a political architecture of a world government. But your generation is not going to be prisoner of our failures. Your generation has the right to interrogate
the beginning and the end of the journey of nationalism. And your generation has to address the deficits of nation building left at your doorstep by our generation. As we address some of the problems created by previous generation, which had not recognized some of the imperatives of nation building in terms of political geography. So friends, this is one reality which has to be addressed. And each layer is interconnected with each other. If you don't have your individuality, your nationality is useless. If you don't allow ethnicity, diversity of ethnicity, to flower within the frame of nationality, then it will become very suffocating, as it happened in Pakistan. What was the genesis of Bangladesh? Linguistic antagonism, linguistic fetish, linguistic animosity. Religion was common, but language was different. And they wanted to pray Allah in Bengali. And they thought Allah is knowing all. He'll understand our Bengali prayer. But Pakistani part said, no way. Urdu is going to be official language, as it happened in Sri Lanka. They insisted on Sinhala. And Tamilians said, what about Tamil? They said, go back to Tamil Nadu. So what are you talking? We have built this country together. We stay here. And there was a huge tragic trajectory spanning four decades since Indira Gandhi's time. And Sri Lanka doesn't know which way to turn. So when you read, those who think that the idea of nationality and nationalism is their monopoly, they have a very dangerous project, which is outdated 19th century project. They have suggested, Jinnah Sahab, by the way, it is not anti-national to call Jinnah Sahab. I say Modi Sahab also. I also used to say Bassi Sahab. Where is he, by the way, these days, Bassi Sahab? Aapko hum sabka salam, Bassi Sahab. आपने आकर के अपने दांत तुड़वा लिए, अब कहीं चेहरा दिखाने लायक नहीं हो मेरे दोस्त। और ये मैसेज जाता है राजनाथ सिंह जी को भी, अकल से काम लीजिए, बेवकूफों से घिरे हुए हैं, हुकूमत चलाने की तमीज सीखिए, जोर जोर से बोलने से हुकूमत नहीं चलती है, कानून के साथ चलने से हुकूमत चलती है। भाई देवी, लगता है 20 मिनट तो चला गया भाई। हमारे मुल्क में नेशनलिज्म को बनाने और पहचानने के लिए कम से कम 4 बहसें चली। एक आइडिया तो ये वाली थी, जिसमें हमने माना कि बिना एक डोमिनेंट आइडेंटिटी के नेशन बिल्डिंग कैसे होगी। बाकी लोग, यहां पर कोई विद्यार्थी परिषद वाले नहीं है तो मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, उनको बुला लाओ भाई। उनके यहां ये कहा जाता है कि मुसलमान रह सकता है, ईसाई रह सकता है, लेकिन उसी तरह से जैसा उस राजा के दरबार में हुआ था कि जब कुछ पारसी लोग आए ईरान से परेशान होकर के, महाराज हमको आपके यहां रहने की जगह चाहिए, उनका कैसे रहोगे, तुम्हारी पूजा अलग, तुम्हारी पहचान अलग, तुम्हारी यादें अलग, यहां आकर के तुम खिचड़ी में कंकड़ की तरह से दांत में गड़ोगे। तो उनके सरदार ने कहा, हुजूर एक गिलास दूध मंगाइए और एक कटोरी चीनी मंगाइए। आरएसएस के लोग बराबर हम लोगों से बहस करने में कहते हैं, इस्लाम के सवाल पर, क्रिश्चियनिटी के सवाल पर। और कहा, जानते हैं आपने क्या हुआ, उन्होंने क्या किया, उन्होंने गिलास लिया दूध का और चीनी उसमें डाली। कहा, हुजूर जरा इसको चख के देखिए। कहा, दूध तो बड़ा मीठा हो गया और चीनी कहाँ गई सर, चीनी तो दिखाई नहीं पड़ती। तो कहा, सर अगर आप हमको इजाजत दीजिए, हुजूर या जो भी कहा होगा उस जमाने में
पर्शियन में ही बोला होगा पारसी का नेता, हम ऐसे ही रहेंगे। तो कहते कि मुसलमान दूध में चीनी की तरह से रहे। हमने कहा तब जलेबी का क्या करोगे, शेर का शेर और शायरी का क्या करोगे, कौमी तराने का क्या करोगे, बहादुर शाह जफर का क्या करोगे, मिर्जा गालिब का क्या करोगे, जामा मस्जिद का क्या करोगे, लाल किला का क्या करोगे, शाहजहां का क्या करोगे, अकबर का क्या करोगे, और इस पूरे सूफी सिलसिले का क्या करोगे। ये खूबसूरती आपके पुरखों की दी हुई है, इसको बदसूरत बनाने की कोशिश मत करो। लेकिन गोलवलकर साहब ने लिखा है, और वो एक पूरी परिभाषा है, कि भारत की राष्ट्रीयता हिंदू राष्ट्र के सपने के इर्द गिर्द बनी है और इसके तीन दुश्मन हैं, इस मुस्लिम, ईसाई और कम्युनिस्ट। ये उन्होंने लिखा है बंच ऑफ थॉट्स में, उसको आपको पढ़ना है। और मुसलमानों के बारे में जो उनकी समझ है, वो दर्जा 10 का भी इम्तिहान पास करने लायक उनकी समझ नहीं है, और हिंदुओं की समझ दर्जा 5 भी पास करने लायक समझ नहीं, बहुत ही नादान किस्म का। क्योंकि जो डाइवर्सिटी है भाषाओं की, परंपराओं की, खान पान की, आहार विहार की, सपनों की, जो धर्म और जातियां जितनी पुरानी होंगी उसमें विविधता उतनी होगी, क्योंकि काल उनके साथ संवाद करता है। और वही बात इस्लाम की भी है, और यही बात जिन्ना साहब ने भी कही। जिन्ना साहब को मैं माफ इसलिए करूंगा कि जिन्ना साहब ने कानून की पढ़ाई की। जिन्ना साहब अपने पहले दौर में, उन पर जो पहली किताब लिखी गई वो किसने लिखी, कुणाल भाई सामने खड़े हैं, मुझे डर लग रहा है कि बता देंगे, प्रोफेसर कुणाल चक्रवर्ती, सरोजनी नायडू ने लिखी। और उस किताब का नाम क्या था, मोहम्मद अली जिन्ना एम्बेसडर ऑफ हिंदू मुस्लिम यूनिटी। तो जिन्ना साहब की जानकारी बहुत कम थी, बहुत शान से वो शाम को स्नैक्स के रूप में पोर खाते थे, नमाज पढ़ने की तमीज नहीं थी, मुसलमान वो ऐसे ही लगते थे जैसे कोई आदमी कश्मीरी टोपी पहन ले, शेरवानी वो पहनते थे उसी से उनकी पोशाक से लगते थे, बाकी सारा का सारा उनका गेटअप मेकअप एक मॉडर्न वेस्टर्नाइज इंटेलेक्चुअल का था। उन्होंने जो बातें अपने भाषण में की अलीगढ़ यूनिवर्सिटी से लेकर के मुस्लिम लीग कॉन्फ्रेंस तक, बेहद गैर ऐतिहासिक बातें, लेकिन उस दौर का सिक्का था, चल गया। जैसे आजकल चल गया कि जेएनयू एंटी नेशनल का गढ़, जेएनयू टेररिस्ट का गढ़, जेएनयू सेपरेटिस्ट का गढ़। जब आप जोर जोर से बोलेंगे और एक ही बात बोलेंगे तो कुछ समय के लिए नादान लोग जो आपकी इज्जत करते हैं आपको सही मानेंगे, लेकिन जब भेद खुलेगा, जब झूठ आगे आएगा, तो आप सिर्फ जात जो जितनी मोहब्बत करते हैं उतनी ही नफरत करने लगेंगे। इसलिए मैं नरेंद्र मोदी से कहना चाहता हूं कि झूठ की हुकूमत मत चलाओ, सामना करो। ये कहो कि हिंदुस्तान का जो आने वाले समय का सपना है, तुम्हारे सपने और जेएनयू के लड़के लड़कियों के सपनों में टकराहट हो रही। ये कहो कि ये लड़के और इनके टीचर उन सवालों को उठाना चाहते हैं जो सवाल हिंदुस्तान की ही सर जमी पर जिंदा है और मरने का नाम नहीं लेते। क्या आपको मालूम है कि मणिपुर में पिछले कई बरस से नाराजगी इतनी है कि हिंदी की फिल्में नहीं दिखाई जाती? क्या आपको मालूम है कि असम में वो हिंदू हैं लेकिन उनकी जो आइडेंटिटी है वो बट गई है दो हिस्सों में? जो वहां के ब्राह्मण और कायस्थ हैं उनके बारे में औसत असमिया कहता है, वो खुद भी कहते हैं कि हम तो कन्नौज से आए थे या हम इलाहाबाद से आए थे, और दूसरे वाले कहते हैं कि हम थाईलैंड से आए थे। एक लड़का मिला, उसने हमारी एक स्टूडेंट के साथ शादी की थी,
मेरे ही चैम्बर में, जेएनयू में। और नहीं, शादी तो उसने कोर्ट में की थी, मिलने मुझसे आया था। अभी ये आरोप हमारे ऊपर लगना बाकी है कि हमने लव मैरिज का नेशनल रिकॉर्ड बना रखा है। अरे भाई, जिस मुल्क में मोहब्बत होगी वहां सुकून होगा, वहां शांति होगी। भाई साहब, क्या नाराज होते हो लव से। लेकिन उस लड़के ने हमसे कहा, अपना नाम बताया, वो एसएमईज थे, कहा कि हमारी फैमिली, हम लोग सोशियोलॉजी वाले हैं ना, बेमतलब के ढेर सारे सवाल पूछते हैं, जो मिल गया उसी से। क्या नाम है, इसका क्या मतलब है, मदर टंग क्या है, पेरेंट्स क्या करते हैं, कहां से कहां गए, कहां से कहां। कहा सर, हम लोग 800 साल पहले यूनान से, फेमस यूनान ऑफ माओ त्सेतुंग रिपोर्ट, यूनान रिपोर्ट, जब वहां पर फेमिन आया था 800 साल पहले, तब हम वहां से यहां आए थे। हमने कहा यार, तुम्हारी याददाश्त बहुत ज्यादा तेज है। ये आइडेंटिटी का सवाल है। क्यों वो चीन से जोड़ना चाहता है? क्योंकि इस समय पूरी एसएमईज आइडेंटिटी डीकंपोज हो रही है, डीकंस्ट्रक्ट हो रही है। तो वो ये भी कह सकता था कि 150 साल पहले हम किसी सूखा पीड़ित असमिया इलाके से आए थे, उसने चीन से अपने को जोड़ा। क्यों? क्योंकि आज चीन चढ़ा हुआ है, ऊंचाई पर है चीन। भारत के भी नेशन बिल्डिंग प्रोसेस को यह देखना है कि जो लोग भारत की आइडेंटिटी से अपनी आइडेंटिटी को अलग रखना चाहते हैं, उनकी कुछ शिकायतें हैं जिनकी सुनवाई नहीं होने से नाराजगी में वो कहते हैं कि हम तुम्हारे साथ नहीं है। हालांकि जमीन ने, आसमान ने, दरिया ने, जंगल ने उनको अगल बगल का ही बनाया है। आप अपने पड़ोसी नहीं चुन सकते, आप अपना मुल्क नहीं चुन सकते। चुनने के लिए माइग्रेट करना पड़ता है। और सारे एनआरआई से पूछ लीजिए, करीब 2 करोड़ हैं दुनिया के अलग अलग इलाकों में, ज्यादातर हिंदू हैं, लेकिन उनको अपने सर्वाइवल के लिए रोज रोज एवरी डे रेफरेंडम फेस करना पड़ता है। दे आर ऑन द मार्जिन्स। वो एक मिलान कुंदेरा का नॉवेल है ना, द अनबेरेबल लाइटनेस ऑफ बीइंग, ऐसी जिंदगी होती है। मैं 6 साल अमेरिका में रहा हूं, हमारे दोस्त प्रोफेसर प्रमोद यादव तो कई देशों में, प्रोफेसर जोधका कई देशों में। यू कैन सी द कनेक्ट एंड द डिसकनेक्ट। तो नेशन बिल्डिंग का एक ये जो फार्मूला है, ये 19th century का है, उसको वो करेक्ट नहीं कर रहे हैं, और हमारी बदकिस्मती से उनके हाथ में हुकूमत आ गई है। ये पुरानी दवाई है भाई साहब, ये डेटेड है, ये पॉइजन हो चुकी है, इसका इस्तेमाल मत करना, वरना जाट कबूल नहीं करेंगे, पटेल कबूल नहीं करेंगे। छोड़ दो हिंदू और मुसलमान को, सिख और ईसाई को, अब तो हिंदुओं के बीच में भी दरारें आ गई हैं। इकोनॉमिक डिप्रिडेशन क्रिएट स्प्लिट इन ओल्ड बॉन्ड्स ऑफ फैमिली, ब्लड रिलेशंस बिकम मीनिंगलेस इफ देयर इज इनजस्टिस। और आपने जो आज के लिए सोचा था, मैंने सोचा कि मैं अपनी बात खत्म करूंगा। हिंदुस्तान के सामने जो चैलेंजेस हैं, उसमें जो उनका डिस्कोर्स है और जो औरों का डिस्कोर्स है, एक और ग्रुप है जो उतनी ही एक्सट्रीम पोजीशन लेता है। एक ग्रुप को हिंदू के अलावा कुछ दिखाई नहीं पड़ता, और हिंदू को वो समझते हैं कि वो मोनोलिथिक है, हम ही हैं, वो हिंदू हैं, हम जैसे देखते हैं वैसे हिंदू देखता है। हिंदू धर्म में जबरदस्त आत्ममंथन चल रहा है, एक छोर पर गांधी, दूसरे छोर पर कबीर, एक जगह जवाहरलाल अंबेडकर, एक जगह सावरकर और गोलवलकर, और ये सब अपने अपने तरीके से हिंदू होने का दावा करते हैं। बाबा साहब तो थक गए हिंदू कहते कहते, सुधर जाओ सुधर जाओ सुधर जाओ। लेकिन बहुत सारे लोग जो बाबा साहब को मानते हैं, वो फिर भी अपनी हिंदू आइडेंटिटी को अभी भी निगोशिएट करना चाहते हैं। ऐसे मुसलमानों का है, ये जो आपने समझ रखा है कि कोई एक बटन है उसको दबाने से सब कुछ हरा हरा हो जाता है, माइंडलेस कम्युनिटी है मुसलमानों की। इनकी जीनियस का लोहा यूरोप भी मांगता है। वो आज तक कहते हैं अलजबरा,
वो उनको दूसरा वर्ड नहीं मिला, इतना एडवांस था मुस्लिम माइंड अरब देश का, जिसकी कनेक्टिविटी थी ग्रीस के साथ, जिसकी कनेक्टिविटी थी इंडिया के साथ, लेकिन मुसलमानों में भी जाती है और उसको लेके पसमांदा और सैयद साहबान के बीच में बहस चल रही है। औरतों मर्दों का सवाल खाली हिंदुओं का नहीं है, सिखों का नहीं है, मुसलमानों के बीच में भी है और वो डेमोक्रेटिक डिविडेंड है। लेकिन हमको सवाल पूछने तो दो भाई, जवाब तलाशने तो दो। आप तो कहते हो कि बस सन्नाटे में रहो, डर के रहो, हम जो चाहे वैसा चलने दो। इसीलिए आज इस मुल्क में नेशन बिल्डिंग के लिए पास से कनेक्टिविटी तो रहेगी, जाएगी नहीं, लेकिन फ्यूचर में ही सोल्यूशन है, पास में सोल्यूशन नहीं है। ना तो अकबर बादशाह का दरबार फिर से लगाने के में सोल्यूशन है, ना अशोक महान के राज में लौटने में सोल्यूशन है, और मराठा साम्राज्य और सिख साम्राज्य और विक्रमादित्य क्या था पृथ्वीराज चौहान का साम्राज्य लाने में सोल्यूशन नहीं है। दुनिया बहुत आगे निकल गई है, दुनिया मानवता की तरफ बढ़ रही है, दुनिया जाति की तरफ नहीं खिसट रही है। जाति जहां तक चलेगी चलेगी, इसके आगे जाति का भविष्य राष्ट्रीयता के साथ जुड़ने में है। राष्ट्रीयता और जातिवाद में जब जब विरोध होगा, जाति हारेगी, इसमें अब कोई शक नहीं रह गया। और यही सांप्रदायिकता में भी है, सांप्रदायिकता भी एक पॉलिटिकल कैपिटल है, उसकी पैथोलॉजी को समझना पड़ेगा। डेमोक्रेसी यूनाइट्स एट एब्स्ट्रैक्ट लेवल एज इन द प्रीएम्बल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, बट डेमोक्रेसी डिवाइड्स ड्यूरिंग एवरी इलेक्टोरल कॉम्पिटिशन। और एक क्लीवेज जो हम और सुरेंद्र पढ़ाते हैं वो ट्रेडिशनल आइडेंटिटीज की भी है, जिसमें कास्ट की आइडेंटिटी पोलिटिसाइज हो जाती है, रिलीजन की आइडेंटिटी पोलिटिसाइज हो जाती है, और जब पार्टियां कमजोर होती हैं तो जातियां और संप्रदाय मजबूत हो जाते हैं। और यही हमारी शिकायत थी कांग्रेस पार्टी से, उसको इतना बड़ा मौका मिला था इन सपनों को साकार करने का, लेकिन वो सेल्फ गोल में ही फंस गए, उनका मिशन बदल गया। और आज बहुत कुछ जो हमारे पांव में कांटे गड़ रहे हैं, वो नई फसलों के कांटे तो बाद में गड़ेंगे, 5 साल बाद, 3 साल बाद, या जैसे अभी जेएनयू में पांव में कांटे गड़ रहे हैं, मुल्क की बनावट में जो दिक्कतें आ रही हैं उसके लिए पिछले 60-65 साल की हमारी मिस्ड अपॉर्चुनिटीज हैं। नेशन बिल्डिंग का वो जो दूसरा एक्सट्रीम पोजिशन है, वो इसको ये रिकग्नाइज नहीं करता कि इंडिया हैज मूव्ड इनटू अ न्यू पैराडाइम। मैं उस आर्गुमेंट में नहीं जाऊंगा, मेरी क्लास में पिछले 25 साल ये चलता रहा है, सेमी कॉलोनियल सेमी फ्यूडल इंडिया। तो उनको लगता है कि ब्रिटिश पावर ट्रांसफर करके गए। हाँ, एक किताब जरूर है ट्रांसफर ऑफ पावर, वो कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी ने छापी है, कई वॉल्यूम है, लेकिन ट्रांसफर ऑफ पावर ही नहीं हुआ है, उसके बाद बहुत कुछ हुआ है, कुछ एम्पावर भी हुआ है, सिटीजन भी आगे बढ़ा है, खाली स्टेट नहीं चल रहा है, ऑर्डिनरी लोगों की कैपेसिटी बढ़ी है, देयर कैपेसिटी टू वॉइस, देयर कैपेसिटी टू डिसेंट, देयर कैपेसिटी टू प्रोटेस्ट। लेकिन वो वहीं ठहरे हुए हैं और इसलिए उनको लगता है कि ट्रांजिशनल एफिमेरल रियलिटी है इंडिया। 100 सूबे तो बन ही जाएंगे। मैं भी उसी ट्रेडिशन से आता हूं जिसने इंडियन कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को एक डर्टी कॉम्प्रोमाइज माना था। आप में से कुछ लोग जानते होंगे, हालांकि मैंने क्लास में कभी नहीं पढ़ाया, राम मनोहर लोहिया को पढ़ाया नहीं, जिद करने के बावजूद नहीं पढ़ाया। हमने कहा कि लोग कहेंगे कि बाहर तो इनको कोई पूछता नहीं, यहीं बैठ करके गुरु जी बन गए हैं और क्लास में आकर के पार्टी बना रहे हैं। लेकिन पूरी कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी ने गांधीयंस की तरह से, कम्युनिस्टों की तरह से यह डिक्लेयर किया कि इस कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में नहीं जाना है, क्योंकि यह कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में जाने के लिए ब्रिटिश क्राउन की लॉयलिटी की कसम खानी है, हम नहीं खा सकते। जवाहरलाल गए, राजेंद्र प्रसाद गए, मौलाना आजाद गए, बाबा साहब अंबेडकर गए, उन्होंने एक कॉन्स्टिट्यूशन बनाया। आज
उस कॉन्स्टिट्यूशन में 100 से ज्यादा तरमीम हो चुकी है। और आज जो डेमोक्रेटिक सोशलिस्ट ट्रेडिशन है उसकी लेजिटिमेसी के लिए भी इस कॉन्स्टिट्यूशन में बहुत स्पेस मिल गया। उसकी कई धाराओं को चैलेंज किया गया, जैसे आज आप 124 ए को चैलेंज कर रहे हैं, ऐसे कई धाराओं को 117 को 144 को हैबियस कॉर्पस मूव कर करके, और फिर वो इमरजेंसी वाला डर्टी प्रोविजन जो 74 में चैलेंज किया गया, इस कॉन्स्टिट्यूशन को धीरे धीरे जीने लायक अपनाने लायक बना लिया गया। सेंस ऑफ हिस्ट्री होना चाहिए था जो डॉक्टर अंबेडकर को था लेकिन डॉक्टर लोहिया को नहीं था। मैं लोहियाइट होने के बावजूद आपसे कहना चाहता हूं, और यही बात मैं औरों से कहना चाहता हूं जो हिंदुस्तान को, भारत को, इंडिया को एक शानदार ह्यूमेन सोसाइटी, अप्रोचिंग यूनिवर्सैलिटी, अप्रोचिंग ह्यूमनिज्म एंड ह्यूमैनिटी बनाना चाहते हैं, उनके लिए भी जरूरी है कि वो टाइम और स्पेस के कंजंक्शन को समझें। बहुत डरा रखा है इन्होंने कि देश टूटने वाला है, और ये सही बात है कि हिंदुस्तान की आर्मी एक तिहाई हिंदुस्तान के रखवाली में परछाई की तरह पीछे खड़ी रहती है, और ये इनकी फेल्योर है। डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस की लिमिटेशंस हैं, पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी काउंटर प्रोडक्टिव हो चुकी है, हर चुनाव में काला पैसा और नंगा नाच करता है, हर चुनाव में कुछ और अपराधी पार्लियामेंट में बढ़ जाते हैं। और ये हम और आप नहीं कह रहे हैं, उमर खालिद ने तो कभी नहीं कहा, अनिर्बर ने भी नहीं कहा, ये एसोसिएशन ऑफ डेमोक्रेटिक रिफॉर्म ने कहा, जिसके फाउंडर्स IIM जैसी जगह के प्रोफेसर लोग हैं। ये पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी काउंटर प्रोडक्टिव हो रही है। अभी असम में चुनाव हो रहा है, आप देखिए क्या हो रहा है वहां, क्या क्या नारे लग रहे हैं, किसका किसका मुंह बंद करोगे। देयर इज नीड टू मूव टूवर्ड्स डिसेंट्रलाइजेशन। इंडियन नेशन बिल्डिंग बिकॉज ऑफ इट्स सिविलाइजेशनल हेरिटेज रिक्वायर्स डिसेंट्रलाइजेशन। एक पुराना आंदोलन, अभी मैं कागजात पढ़ रहा था, मुझको जब रोहित ने कहा और फिर मल्लिका ने, तो मेरे घर में खबर फैल गई। आजकल खबर रुकती नहीं है, चारों तरफ फैल जाती है। तो मेरी पत्नी ने कहा कि क्या JNU में बोलने जाना है, हमने कहा हाँ क्यों, तो कहा कुछ पढ़ो लिखो। वहाँ प्रोफेसर रोमिला थापर बोल के आई हैं, अरविंद मुखिया बोल के आए हैं, प्रभात पटनायक बोल के आए हैं, तुम समझ रहे हो JNU SU की मीटिंग है। हमने कहा कर तो JNU SU ही रहा है, लेकिन हाँ, तो मैंने पढ़ने की कोशिश की। पंजाबी सूबा को लेकर के इतना डरा हुआ था दिल्ली दरबार, फतेह सिंह साहब, तारा सिंह साहब, अब आज पंजाब में क्या, वो एक मांग कर रहे थे कि एक टेलीविजन चैनल हो जिसमें गुरुबानी लगातार सुनाई जा सके। वो कहते थे इससे देश टूट जाएगा। वो कहते थे कि हमको एक अकाली दल वहां पर है जो किसानों की पार्टी है, उसकी ट्रेडिशन है पुरानी एंटी कॉलोनियल। इमरजेंसी में सारा मुल्क डर गया था सिवाय पंजाब के, रोज सत्याग्रह करते थे अकाली। कहा अकाली अगर चंडीगढ़ में बैठ गए सरकार में तो हमारी सुनेंगे नहीं, और पाकिस्तान से मिलकर के पंजाब को अलग कर देंगे। कैसे कैसे भूत डराते हैं इनको। आज बार बार दौड़ते हैं पंजाब, और आज पंजाब एक मजबूत बांह की तरह से हिंदुस्तान की रक्षा के लिए हर तरह से तैयार है, हर तरह से योगदान कर रहा है। तमिलनाडु मैं पढ़ रहा था, पेरियार का, रामास्वामी नायकर, उनका एक पूरा लेख है जो तमिल में मोस्ट ऑथेंटिक कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो की जैसी इज्जत कम्युनिस्ट करते हैं, उस लेख की इज्जत तमिलनाडु के रामास्वामी पेरियार के मानने वाले करते थे, रैशनलिस्ट करते हैं, जिसमें उन्होंने लिखा है फ्रॉड ऑफ रिलीजन, धर्म का ढोंग। वो कहते थे कि देश के चार दुश्मन हैं, देयर बी सम तमिल स्टूडेंट्स विल टेल यू, कहा सबसे बड़ा दुश्मन ब्राह्मिन्स, नंबर टू दुश्मन
हिंदी, नंबर तीन दुश्मन कांग्रेस, नंबर चार दुश्मन गांधी। द्रविड़िस्तान बनाना है। उसी तमिलनाडु के पॉलिटिक्स में एक दिन ऐसा आया व्हेन द पीपल ऑफ तमिलनाडु इंक्लूडिंग बोथ मेजर पार्टीज डीएमके एंड एआईडीएमके प्रेस्ड सेंट्रल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया टू यूज मिलिट्री माइट टू डिफेंड द तमिल ब्रदर्स एंड सिस्टर्स इन जाफना। डायनेमिक्स ऑफ टाइम, सर्कमस्टांसेस चेंज, कॉन्टेक्स्ट चेंजेस। मैं आज एक सेमिनार में था और वहीं मैं खत्म करूंगा कि आप कहां पर हैं, आपको लोग कैसे देख रहे हैं। प्रोफेसर लोग थे दिल्ली यूनिवर्सिटी के, हाशिए का साहित्य पर चर्चा होने वाली थी, तो मैं जेएनयू का हूं और अभी तो सुरेंद्र जोतका जी ने बता दिया कि मैं यहां पढ़ाता भी था। लोग समझते जेएनयू एसयू में ही आगे पीछे घूमता रहा होगा। तो पूछा उन लोगों ने क्या हाल है जेएनयू का, हमने कहा अब जाना है थोड़ी देर में, आप जरा जल्दी सेमिनार खत्म कराइए। तो कहा कि कन्हैया तो बहुत अच्छा स्पीकर है आपका प्रेसिडेंट। तो मैंने थोड़ा उसको ऐड करने के लिए, और कन्हैया यहाँ है तो उनको कहिएगा मेरी बात न सुने, मैंने कहा वो हिम्मती भी बहुत है और मॉडेस्ट भी बहुत है। उसने अपने भाषण में डिबेट का स्तर ऊंचा किया, उसने उसको पीटने वाले वकीलों को गाली नहीं दी, उसने उसके ऊपर देशद्रोह का चार्ज लगाने वाले होम मिनिस्टर को बुला भरा नहीं कहा, डिबेट को एक सीरियस लेवल पर रखा। लेकिन जो दूसरी प्रोफेसर थी उन्होंने कहा नहीं, उसमें पेशेंस भी बहुत है। इज इंपॉर्टेंट फॉर एनीबडी इंगेज्ड इन नेशन बिल्डिंग टू हैव पेशेंस, पेशेंस टू अंडरस्टैंड द अदर्स पर्सपेक्टिव। और वो पेशेंस यहां पर नहीं है। वो कहते हैं इतिहास में पहली बार बेमिसाल। हां ये बात ठीक है कि भारत के स्वाधीनता के बाद के इतिहास में पहली बार आरएसएस के फॉलोअर का जो 100% फॉलोअर है, अटल बिहारी बीच थे लेकिन अटल बिहारी का जो मुस्लिम नफरत थी वो जरा पहचान में नहीं आती थी, वो राम मंदिर के खिलाफ थे और उनको कहते थे ये कहां से धोती में नेहरू चला आया। अटल बिहारी की रेपुटेशन अच्छी नहीं थी आरएसएस काडर में, देश में अच्छी रही होगी। इनकी रेपुटेशन बहुत सही है, 100% 24 कैरेट। लेकिन ये इस गलती में है कि ये बेमिसाल है ना, ये सादगी में बेमिसाल है, इनसे ज्यादा सादगी वाला प्राइम मिनिस्टर लाल बहादुर शास्त्री चरण सिंह थे ना, ये समझदारी में बेमिसाल है। जवाहरलाल ने तो दो दो किताबें लिखी थी, उनका 10 पन्ना भी ये नहीं लिख पाएंगे क्योंकि ये पटना में जाके तक्षशिला खोज रहे थे और ना इनकी कैबिनेट बेमिसाल है। नॉन परफॉर्मिंग असेट्स, इनका होम मिनिस्टर जो अपने कुर्सी के नीचे ही आग लगाने के माशिर, अरे भाई पिटवाया होता हमारे बनारस वालों को, बहुत दूर थे, आते आते टाइम लगता, हमला किया होता कश्मीर वालों पर वो भी चल जाता, चलो चलो ऐसे ही है। तुमने जेएनयू पर ही हमला कर दिया और दावा किया कि हम इसको काबू में कर रहे हैं। अब देखो 4 हफ्ते में 3 रैली तो हो गई, हर रैली पिछली रैली से बड़ी हो रही, अगली रैली इससे बड़ी होगी। और हम तो समझा रहे हैं कि नेशनल कॉन्फ्रेंस करो, तो जेएनयू एसयू कह रहे कि नहीं पहले हमको जेएनयू कॉन्फ्रेंस तो कर लेने दीजिए। लेकिन नेशनल कॉन्फ्रेंस के आसार बन रहे हैं और इसकी जरूरत भी है कि नेशन बिल्डिंग के सवाल पर, नेशनलिज्म के सवाल पर, क्योंकि हिंदुस्तान के नेशनल बिल्डिंग में 5 सवाल हैं जिनको अब हम सुलझाने के कगार पर आ गए। एक है रिलीजियस प्लूरलिटी का सवाल, और जगह एथनिक क्लिंजिंग हुई, यूगोस्लाविया इसी में बर्बाद हो गया, टीटो का सपना चूर चूर हो गया। हम सेक्युलरिज्म को एज एन आर्टिकल ऑफ फेथ जीना सीख गए और जेएनयू में तो इफ्तार का भी इंतजार रहता है और होली का भी इंतजार रहता है। इफ्तार बढ़िया बिरयानी खाने के लिए और होली मजे से भांग पी करके गाने नाचने के लिए, और हमको उसमें कोई झगड़ा नहीं लगता, दोनों में गले ही तो मिलते हैं, किसी में चाकू नहीं मारते एक दूसरे। और ये पूरे मुल्क में फैलना है, ये पूरे मुल्क में फैलना है। जेएनयू से जो एक बार गया, वंस अ जेएनयू ऑलवेज अ जेएनयू, तो ये फैल रहा है धीरे धीरे, दिस वे ऑफ लाइफ, मल्टी रिलीजियोसिटी। अब हमको सिखों को देख करके डर नहीं लगता कि आतंकवादी चला आया।
बुल्ले शाह का वारिस चला आ रहा है, और यही मुसलमानों के बारे में भी धीरे धीरे इतना झूठ बोलोगे भाई तो कैसे काम चलेगा, कुछ तो चलने दो, सच कहीं कहीं तो लाया कर। इसी तरह से कास्ट का सवाल, यंगर इंडिया इज कन्विंस्ड दैट आइदर वी आर डूम्ड विद कास्टिज्म और वी गो बियॉन्ड कास्ट एंड चैलेंज द ग्लोबल सिस्टम दैट वी आर सेकेंड टू नन इन टर्म्स ऑफ आवर ड्रीम्स आवर स्किल्स एंड आवर कैपेसिटी। तो जात का सवाल भी मंडल का एक बार हुआ सिविल वॉर जैसा, लेकिन जब मंडल टू आया तो कोई खास नहीं हुआ। और ये जो रिजर्वेशन को लेकर के बहस चल रही है ये भी अपना लास्ट डांस एंड सॉन्ग पर है, ये डेथ विश है। डोमिनेंट कास्ट डेमोक्रेसी में रिजर्वेशन मांगना मूर्खता की राजनीति का एक सुंदर उदाहरण है। अगर पटेल पिछड़ा है, जाट पिछड़ा है, ठाकुर पिछड़ा है, भूमियार पिछड़ा है, तो अगड़ा कौन रह गया भाई। यही तो किया था आपने मूर्खता का काम, जब अंग्रेज आया साइमन कमीशन पता लगाने की कौन कौन माइनॉरिटी है, तो ब्राह्मणों ने मेमोरेंडम दिया कि हम माइनॉरिटी हैं, ठाकुरों ने मेमोरेंडम दिया हम माइनॉरिटी हैं, तो सिवाय इंडियन नेशनल कांग्रेस के कोई नहीं था जो कहे कि हम माइनॉरिटी नहीं है, क्योंकि उसमें एक करेंसी थी, एक वैल्यू थी, सम एडवांटेज थे। तो जात का सवाल, तीसरा जो नेशनल कंसेंसस बन गया है पॉलिटिकली करेक्ट है, सोशियोलॉजिकली हमको इंटरनलाइज करना है और आपकी जनरेशन मदद करे हमारी, वो है जेंडर जस्टिस। घर से लेकर के बाहर तक, एक कैद खाने से दूसरे कैद खाने में गुजरने की जो मजबूरी है, जिसको किसी ने कहा औरत होने की सजा, जिसको तमाम नेशन बिल्डिंग के दावने के बावजूद औरत के बीच से चीख निकलती है अगले जन्म मोहे बिटिया न कीजो, ये कौन सा मुल्क बन रहा है और ये कौन सी नेशन बिल्डिंग हो रही है, इसको ठीक किए बिना अब औरत तो आगे एक कदम बढ़ाएगी नहीं और आपको भी एक कदम आगे बढ़ने नहीं देगी, वो लड़के रहेगी, लेके रहेगी, जीत के रहेगी। चौथा है रीजनल डिस्पैरिटी। आप उड़ीसा को, तेलंगाना को, झारखंड को, छत्तीसगढ़ को नक्सल अफेक्टेड एरिया कहके खारिज नहीं कर सकते, वो अपना हिसाब मांगते हैं और उनको हिसाब देना पड़ेगा। क्षेत्रीय विषमता, रीजनल डिस्पैरिटी भारत की नेशन बिल्डिंग का बहुत बड़ा स्टम्बलिंग ब्लॉक है और बहुत दिन तक यूपी और बिहार के लोग महाराष्ट्र की सड़कों पर पिटने को तैयार नहीं होंगे और बहुत दिन तक नॉर्थ ईस्ट के लोग दिल्ली और बंगलोर में डर डर के जीने को तैयार नहीं होंगे। ऐसा हमको नेशन नहीं चाहिए जिसमें हमको डर के जीने की मजबूरी हो, सिर उठा के चलना है, रविन्द्रनाथ टैगोर का सपना। और अब आप इस सबको लेकर के कहते हैं कि बहस कर रहे हो, एंटी नेशनल हो गए। इस देश से प्यार है तभी तो एंटी नेशनल नहीं है। ये जितने बोलने वाले हैं, मुझे थोड़ा बहुत पता है इन लोगों के बारे में, सबके खानदान की जो यंग जनरेशन है, असली हिंदुस्तान की यंग जनरेशन तो इंडियन यूनिवर्सिटीज में पढ़ने के लिए लड़ रही है, ऑक्यूपाई यूजीसी से लेकर के यूनिवर्सिटियां खोलो की लड़ाई लड़ रही है, और ये जो नकली देशभक्त हैं, इनके सबके बच्चे, इनकी बहुएं, इनके नाती और पोते अमेरिका में बस रहे हैं, यूरोप में बस रहे हैं। और चाहे तो एक बार मैं मीडिया को कहूंगा इस रिसर्च को करने के लिए कि आप जरा देखिए कि हिंदुस्तान की मौजूदा कैबिनेट में, हिंदुस्तान के रूलिंग अलायंस में, इनमें से कितने लोग हैं जिनका एक पांव भारत में और इनका भविष्य विदेश में है। विदेशों में बसे हुए बच्चों से लेकर के विदेशों में जमा खातों तक ये बिल्कुल आर्टिफिशियल, फेक और डेंजरस किस्म के देशभक्त हैं जिन्होंने अप्रोप्रिएट कर लिया एक पूरी लैंग्वेज को, क्योंकि हमने उसको टेकन फॉर ग्रांटेड कर लिया था। इन चैलेंजेस को हम आप पर छोड़ रहे हैं। भारत की नेशन बिल्डिंग की प्रोसेस लिंग्विस्टिक स्टेट के रीऑर्गेनाइजेशन के बाद एक बड़े हर्डल को पार कर सकी थी। नेशन बिल्डिंग प्रोसेस पॉलिटिकल ज्योग्राफी के रीऑर्गेनाइजेशन से नॉर्थ ईस्ट में और सेंट्रल इंडिया में तीन राज्य बनाने से बहुत हद तक एंटागोनिज्म को कम कर सकी है। लेकिन जब कॉन्स्टिट्यूशन के साथ छेड़छाड़ करोगे, रूल ऑफ लॉ नहीं रहेगा, मेजोरिटेरियनिज्म आएगा, डोमिनेंट कास्ट डेमोक्रेसी के पाव पसारे जाएंगे, तो जिनको तकलीफ है वो पहले प्रोटेस्ट करेंगे, वॉइस करेंगे, फिर वो रेजिस्ट करेंगे,
और जब प्रोटेस्ट और रेजिस्ट नहीं चलता तो फिर आप उनको एग्जिट करने को मजबूर करते हैं, फिर दोष ना देना कि तुम ये कर रहे हो, ये तुम्हारा बनाया हुआ है कि लोगों के मन में अपनी जड़ों से कटने की मजबूरी आ रही है अपनी रक्षा के लिए। क्योंकि साथियों, और ये मेरी आखिरी बात है, हर किसी को चार चीजें चाहिए, और इसी के लिए आजादी की लड़ाई थी, इसी के लिए लोग फंदों पर झूल गए थे कि इस जिंदगी से मौत बेहतर है। पहले चाहिए जस्टिस। आप में से कौन ऐसा है जो इनजस्टिस के साथ जीना कबूल करेगा या करेगी? नो वन, ना इधर का नैया नॉर नरेंद्र मोदी। दे हैव अ कॉमन ड्राइव एंड डिजायर टू लिव इन अ जस्ट सोसाइटी। दूसरी बात जो सबको प्यारी होती है, जैसे हमारी मां प्यारी, वैसे हमारी डिग्निटी प्यारी। कोई भी सोने के पिंजरे में, सीबीआई वाले खाली रह सकते हैं और कोई सोने के पिंजरे में नहीं रह सकता। दे वॉन्ट टू लिव अ लाइफ विद डिग्निटी। आधी रोटी खाएंगे लेकिन इज्जत की रोटी खाएंगे। इसीलिए बिहार के और उड़ीसा के और उत्तर प्रदेश के गांव से लोग भाग भाग करके, जिस इलाके में मेरा रोज का आना जाना रहता है, सीलमपुर, सीमापुरी, मुस्तफाबाद, पीने का पानी नहीं, रहने का घर नहीं, लेकिन इज्जत है, डिग्निटी। तीसरी बात डिग्निटी के बाद जो हर किसी को चाहिए वो है आइडेंटिटी। और जैसा मैंने कहा, आइडेंटिटी मल्टीफोल्ड होती है। कभी मुझे भोजपुरिया होने में मजा आता है, कभी मुझे बनारसी होने में मजा आता है, कभी मुझे सोशियोलॉजिस्ट होने में मजा आता है। क्यों रोकते हो भाई इनमें से किसी एक को? क्यों हायरार्की बनाते हो आइडेंटिटी की? वो जमाना अलग था, वो एक दूसरा पोएटिक फेज था। इंडियन फर्स्ट, इंडियन लास्ट। लाइफ इज मच मोर रिच, वी हैव मेनी मोर सोर्सेज ऑफ आइडेंटिटी, आइडेंटिटी। और चौथा जो सब चाहते हैं, लेकिन वो जस्टिस, डिग्निटी, आइडेंटिटी के बाद आता है, वो है पीसफुल प्रोग्रेस। जो अभी गोपाल जी कह रहे थे, कोई अपनी जगह पर बैठा नहीं रहना चाहता, वो पीस चाहते हैं और प्रोग्रेस चाहते हैं। यही तो पांचों बातें आप सबके सपने हैं, इनको आप समझ नहीं पाते हो, आप उनकी जुबान नहीं समझ पाते हो। कम्युनिस्ट मूवमेंट के लोगों को एक बात की खुशी होनी चाहिए कि जब से जेएनयू का एपिसोड हुआ है, लोग हमारे जैसे टीचर से पूछते हैं कि ये लेफ्टिस्ट तो समझ में आता है, लेकिन सीपीआई, सीपीएम, सीपीआई एमएल और उसके आगे क्या क्या है, जरा ये भी समझाइए। कुछ पता ही नहीं है इनको देश के बारे में, मुसलमानों के बारे में नहीं पता है, हिंदुओं के बारे में नहीं पता है। कुल एक बारे में पता है कि सत्ता पर कब्जा हो गया है तो सारे इंस्टीट्यूशंस को खतरनाक घोषित करो, जहां से इंटरोगेशन हो सकता है, जुडिशियरी को टेक ओवर कर लो, यूनिवर्सिटीज को हमला कर दो, अपोजिशन पार्टीज को डिमोनाइज करो। ऐसे जनतंत्र नहीं चलता। इसलिए आप बेमिसाल इस माने में जरूर हैं कि जिस डाल पर बैठे हुए हैं, या तो कालिदास जी उसको काट रहे थे या आप काट रहे हैं। जब ये जनतंत्र का ढांचा बहराएगा तो संसद के इर्द गिर्द रहने वाले घरों में भी अमन चैन नहीं रहेगा, अराजकता आ जाएगी। आप जेएनयू के लड़कों को हिंदुस्तान की सेना से लड़ाने की बात कर रहे हैं, कह रहे हो हनुमंतप्पा के शहादत पर क्या किया? अरे तुम क्रिकेट खेलने का प्लान बना रहे थे, जेएनयू वाले थोड़ी कह रहे थे क्रिकेट मैच हो जाए भारत पाकिस्तान में, झगड़ा सुलझाए बगैर। हालांकि इसका और उसका कोई कनेक्ट नहीं है। तो अभी की जो जरूरत है, जो आज सवेरे कहा गया और 20 दिन से कहा जा रहा है, दिस इज ऑल अ कॉन्ट्रीब्यूशन टू नेशन बिल्डिंग, बिकॉज यू आर ट्राइंग टू बिल्ड द सेकेंड रिपब्लिक ऑफ इंडिया। फर्स्ट रिपब्लिक was created by Nehru's and Ambedkar's and Azad's and Prasad's and Patel's. It is now proving to be a stagnant reality. It needs dynamism. It needs participatory democracy. It needs decentralization. It needs justice to all, particularly to the minorities, to the women, to the Dalit and the tribals. And this is not going to be feasible with this majoritarian and dominant caste democracy as it is around the corner. So what you are doing now with these discussions and discourses is creating the ideological platform for the creation of second republic, which will be more democratic, which will be more just, which will be more participatory, which will be more human. And I, as one of the humble participants of this process, and a proud Indian, and somewhat convinced sociologist, convey my best wishes for this discourse. Continue this dialogue, and wherever you go,
I read in the newspaper that Sheila was there in Hyderabad. I read in the newspaper that Richa Singh is being supported by you. Tell everybody to interrogate, open, make it an intellectual battle. Because intellectually they are the most mediocre ever in the country. And they cannot meet your historical understanding, your philosophical understanding, your intellectual understanding. And I think now it's time for some questions, right? बहुत ही ब्रीफली आप लोग अपना सवाल पूछिए, अगर पूछना बहुत ज़रूरी है दोस्तों, क्योंकि सर हमारे बीच रहते हैं, कभी भी हम लोग उनको अवेलेबल कर पाएंगे और पूछेंगे भी। तो किसी का अगर सवाल है तो जल्दी से हाथ उठाइए आप लोग। आप लोग बने रहिए दोस्तों, क्योंकि इसके बाद भी हमारे स्पीकर्स बहुत देर से इंतज़ार में हैं, तो हम लोग सुन के जाएंगे। सर आपने चार चीज़ें बताई, उसमें डिग्निटी और आइडेंटिटी की बात की, तो इसमें आपने ये भी बताया कि लोग अपने गांव को छोड़ के शहर में आ रहे हैं, सीमापुरी जैसे इलाकों में, तो वो डिग्निटी के लिए आ रहे हैं। लेकिन मैं मुंबई में गया था और वहाँ पर मैं देखा कि मेरे गांव से आसपास से लोग यूपी में बिलोंग करते हैं, इलाहाबाद से, वहाँ के जो लोग गए हैं अपनी वाइफ को लेके, बच्चों को लेके, जिस तरीके की वहाँ वो प्रॉब्लम फेस करते हैं, तो उनका मुझे जो लाइफ है ना वो डिग्निफाई नहीं लगता है। हर तरफ से वो मतलब एक तरीके से अनडिग्निफाइड लाइफ स्टाइल में जी रहे हैं। और जब भी कोई छोटे लोकेलिटी से आता है और दिल्ली या मुंबई जैसे बड़े शहरों में जाता है, तो इतनी भीड़ में वो खो जाता है, तो उसकी आइडेंटिटी कैसे बनी रह सकती है, ये क्वेश्चन। आई थिंक इट्स अ मेगा क्वेश्चन, सो वी विल टेक इट एंड देन इट विल बी लाइक कंप्लीटिंग द रूल ऑफ गिविंग अ लेक्चर इन JNU वेयर नो वन गोज विदाउट अ क्वेश्चन। ये उनके डिलेमा है एंड दे आर नॉट एबल टू फाइंड द बैलेंस, दे डोंट नो which one is better, so they are in perpetual anger and frustration, and they keep on missing the roots, but then they don't go back, because in the final analysis their children are getting something better than they may get in the village because of the education. They also have some individuality, probably they have escaped the pressures of the caste system or joint family. Either way, if they are from the upper caste, then joint family, and if they are from the other caste, then caste system. But they are not happy, I agree with you, but they are taking courage to experiment, they are taking initiative to find a solution, because this call for justice, identity, dignity, and that's why now Chhath Mela in Mumbai has become such a bone of contention between Marathi ethnics and the Purabiya migrants. So it's a halfway house. Wo jo Nida Fazli ne kaha, kisi ko mukammal jahan nahi milta, kisi ko jami milti hai to aasman nahi milta, and that is something which is tragedy, kyunki 77% log 100 rupees रोज से ज़्यादा की परचेजिंग पावर नहीं रखते एक फैमिली के लिए, और उनको समझ में नहीं आता कि जिए तो कैसे जिए। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू वेरी मच।